नमस्कार मित्रों, हम हैं एसआर कमर्शियल गॉट फार्म पे और यहाँ पर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग बकरों की दी जाती है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बकरी का ब्लड का सैंपल कैसे लेना है, उसे ड्रिप कैसे लगानी है। बड़ी ध्यान से ये वीडियो देखिए, काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को मिलेगा। आओ दोस्तों शुरू करते हैं। क्या देखना है ना, पहले एक बार पकड़ो इसको, थोड़ा देखने वाला पार्ट है, इसको अच्छे से देखो, देख लो जिसकी। ठीक है, आपने जहाँ से पकड़ लेना है। ठीक है, इसको ये तो इसकी फूड पाइप है जो सेंटर में है, टच करके देखो आप, मोटी देखो। ठीक है, खाना जा रहा है यहाँ से दिवाली। और इसके साइड पे ये दोनों वेन्स देखो खड़ी हो गई, हमने इसका दबाव डाल दिया उसके ये दोनों वेन्स है। इस पे आप ड्रिप भी लगा सकते हो, इंजेक्शन भी दे सकते हो। ठीक है, चेक करो आके, ये देखो ये साइड इधर से आओ जी, देर देखा जाना ना। ये देखो ये तो फूड पाइप है, फूड पाइप है। इस पे साइड पे जो दोनों है ऐसे उंगली से टच करो, दबा देंगे तो खुल जाएगी। हाँ जी, खुल रही है। ठीक है, साइड में है आपको नहीं। एक मिनट, एक आदमी ये देखो, ये वेन है जी, टच कर रहे हो, बलून के जैसी हो रही है। लेना है, ठीक है, वो भी हमने ब्लड लेना है, वेन से ही लेना है। इंट्रा वेन, सॉरी, पतली लाल कर लग गया, ज्यादा ना बोल मैं करता नीचे को ऐसे लगा के, ये ओपन गई ना, इसको ऊपर आ गई। आपने क्या करना है, नीचे से ऊपर ऐसे करके आपने जो निकालोगे ब्लड आ गया। ठीक है, ऐसे ही ड्रिप निकालनी है, ऐसे ब्लड का सैंपल लेना है आपने वेन में से। ठीक है, ये ब्लड का जो सैंपल लिया, इसमें सीरम टेस्ट होता है जो ब्रुसेला के लिए, और भी कई बीमारियां हैं। वेल पड़ी हुई है, अगर मांस में लगती तो ब्लड नहीं आता। अभी वेन में लगी है तो जहाँ पे आपने पकड़ लेना है जब ड्रिप लगानी है। ठीक है, 2 लोग इसको पकड़ लेंगे, एक आदमी इसको लगा देगा, क्योंकि 2-4 मिनट के अंदर अंदर आपने जो ड्रिप है जो 100 ml की है, 150 ml की आपने लगानी है डिहाइड्रेट में। तो वो कितनी चढ़ेगी साहब? कैल्शियम बोरोनेट कितनी चढ़ती है? 1 cc पूरी? हाँ, वो अलग अलग बॉडी वेट के हिसाब से, जैसे बच्चों में आप 200-250 ml लगा सकते हो, इसमें बड़ी में अडल्ट में सर पूरी लग जाती है। हाँ, आधा लीटर लगेगी, 500 ml। इंसानों में लगाते हैं ना जैसे, उतनी इसमें लग जाती है। 5 बड़ी बोतल आएगी। मित्रों, अगर आप बकरों की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करना चाहते हैं तो नंबर स्क्रीन पर आ रहा है, जल्दी से अपनी सीट बुक करवाएं। आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें और पास लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हर वीडियो टाइम पे पहुंच पाए। इस वीडियो को अपने सभी मित्रों के साथ शेयर जरूर करना ताकि ये इन्फॉर्मेशन सभी दोस्तों तक पहुंच सके। धन्यवाद मित्रों, जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ।